মিত্র পার্ক মধ্যপ্রদেশের ধারে তৈরি হচ্ছে এই সম্পূর্ণ একটি সম্পূর্ণ আধুনিক বিশ্বমানের টেক্সটাইল পার্ক যেখানে স্পিনিং থেকে রপ্তানি পর্যন্ত সব প্রসেস হবে একসাথে এই পার্ক কর্মসংস্থান সৃষ্টি করবে লক্ষাধিক মানুষের মানুষের কমাবে উৎপাদন খরচ বাড়াবে প্রযুক্তি নবীকরণ ও আন্তর্জাতিক প্রতিযোগিতা এবং বাইরের দেশ থেকে বিনিয়োগ টানবে भारत इज टेक्सटाइल सेल्फर সোনালী ভবিষ্যতের পথ खुल रही है उद्योग एक देश एक चीन एक मिशन नाम यदि देखा जाए देखना हो आज प्रधानमंत्री की बोलते सही वीडियो में साथियों मध्य प्रदेश में माहेश्वरी वस्त्रों की पुरानी परंपरा रही देवी अहिल्याबाई होल्कर ने माहेश्वरी साड़ी को नया आयाम दिया था कुछ ही समय पहले हमने अहल्याबाई होलकर जी की तीन सौ जयंती मनाई अब धार में पीएम मित्र पार्क के जरिए एक प्रकार से हम देवी अहल्याबाई की विरासत को आगे बढ़ा रहे हैं पीएम मित्र पार्क में बुनाई के लिए जरूरी सामान जैसे कपास और रेशम आसानी से उपलब्ध होगा क्वालिटी चेक आसान होगी मार्केट तक पहुंच बढ़ेगी यहां पर स्पिनिंग होगी यहां डिजाइनिंग होगी यही प्रोसेसिंग होगी और यहीं से निर्यात होगा दुनिया के बाजार में मेरा धार भी चमकने वाला है यानी अब कपड़ा उद्योग की पूरी वैल्यू चेन एक ही जगह पर उपलब्ध होगी टेक्सटाइल इंडस्ट्री के लिए हमारी सरकार जिस फाइव एप विजन पर काम कर रही है फाइव एप पहला है फॉर्म दूसरा है फाइबर तीसरा है फैक्टरी चौथा है फैशन और इसलिए फार्म से फाइबर फाइबर से फैक्टरी फैक्टरी से फैशन फैशन से और इन फॉरेन तक का सफर जल्दी और आसानी से पूरा होगा साथियों मुझे बताया गया है कि धार के इस पीएम मित्र पार्क में करीब 1300 एकड़ जमीन 80 से ज्यादा यूनिट को आमंत्रित भी किए कर दी गई है यानी यहां जरूरी इंफ्रास्ट्रक्चर का काम और फैक्ट्री बनाने का काम दोनों एक साथ चलेगा इस पार्क में रोजगार के तीन लाख नए अवसर भी बनेंगे और एक बड़ा प्रभाव पड़ेगा लॉजिस्टिक कॉस्ट का पर पीएम मित्र पार्क के सामान इधर से उधर ले जाने की लागत कम होगी मैन्युफैक्चरिंग की लागत कम होगी हमारे प्रोडक्ट सस्ते बनेंगे और दुनिया में और ज्यादा कॉम्पिटिटिव होंगे इसलिए मैं एमपी के लोगों को खास करके मेरे किसान भाई बहनों को और मेरे नौजवान युवा युवतियों को पीएम मित्र पार्क की बहुत बहुत बधाई देता हूं हमारी सरकार देश में ऐसे छह और पीएम मित्र पार्क बनाने जा रही है তিনি বলছেন কীভাবে পি মিত্র পার্ক বদলে দেবে ভারতীয় টেক্সটাইল শিল্প এই মেগা টেক্সটাইল পার্ক একটি আধুনিক ইন্ডিকেট শিল্প এলাকা যেখানে স্পিনিং উইভিং প্রসেসিং ডাইং প্রিন্টিং থেকে তৈরি পোশাকজাত দ্রব্য সব কিছু একসাথে একসাথে এক জায়গায় সমস্ত উৎপাদন প্রক্রিয়া হওয়ায় পরিবহন এবং লজিস্টিক খরচ কমবে যার ফলে ভারতীয় টেক্সটাইল পণ্য আন্তর্জাতিক বাজারে আরও প্রতিযোগিতামূলক হবে এই প্রকল্প কর্মসংস্থানভাবে লক্ষাধিক মানুষের প্রত্যক্ষ এবং পরোক্ষভাবে বিনিয়োগ প্রযুক্তি ও বিশ্বমান মধ্যপ্রদেশের এই পার্কে প্রায় একুশ একুশশো কোটি টাকা সরকারি বিনিয়োগ রয়েছে বিশ্বমানের অবকাঠামো জিরো লিকুইড ডিসচার্জ প্ল্যান্ট সোলার পাওয়ার বাড়ি তৈরি প্ল্যাগ অ্যান্ড প্লে ফ্যাক্টরি ইউনিট ইত্যাদি যুক্ত হবে টেক্সটাইল জায়েন্টরা ইতিমধ্যে দশ হাজার থেকে তেইশ হাজার কোটি টাকার বিনিয়োগ অঙ্গীকার করেছে এখন দেখার এটাই এই প্রকল্প বাস্তবে কতটা সফলতা অর্জন করে নজর থাকবে সেই দিকে চ্যানেলটিকে সাবস্ক্রাইব করবেন শেয়ার করুন ভিডিওটি এবং চ্যানেলের সঙ্গে থাকবেন ধন্যবাদ